वेलकम टू माई चैनल इकराम ए टू जी। अस्सलाम वालेकुम, मैं इकरामुल्लाह आपसे मुखातब हूँ और आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल इकराम ए टू जी पर। आज के वीडियो का मौजू है अदरक और शहद का इस्तेमाल खुश्क खांसी से आराम। होम रेमेडी फॉर कफ, घरेलू आजमूदा टोटका खुश्क खांसी के लिए। 1.5 कप उबलते पानी में तकरीबन 5 ग्राम अदरक का टुकड़ा डालकर इसे ऊपर से ढाँप दें और चूल्हे के फ्लेम को बंद कर दें। ये पानी नीम गर्म होने पर इसे पीने के लिए कप में डालकर 1 चाय का चमचा शहद शामिल करके इसे नोश फरमाएं। इसका इस्तेमाल रात सोने से कबल और सुबह नहार मुंह यानी खाली पेट बफज़ल खुदा पहले ही दिन आराम महसूस करेंगे। सिर्फ 3 दिन का ये इलाज है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अपने प्यारों में शेयर कीजिएगा ताकि उनमें से भी किसी का फ़ायदा हो सके। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आइंदा वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।